You can use these sounds to get millions of views in your reels. Hi everyone, my name is Soumya और आज मैं आपको एक सीक्रेट बताना चाहती हूँ। ट्रेंडिंग सॉन्ग्स यूज करके तो वीडियोस पे व्यूज मिल ही जाते हैं, पर ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स यूज करके भी आप अपने वीडियो को बहुत लोगों तक पहुंचा सकते हो और ट्रेंड करा सकते हो। आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट 5 SFX that you can use in your video to get it trending. Here's number 1, the ultimate transition effect. Number 2, something to embrace your video with a little distortion. Number 3, थोड़ा anticipation और hype अपने वीडियो में build करने के लिए use risers. Number 4, the enter button boom. बहुत सारे content creators ये sound effect या तो start of the reel या फिर end of the reel पे use करते हैं. And finally number 5, building. अगर आप अपने कोई भी अनाउंसमेंट या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पे एक्स्ट्रा अटेंशन लाना चाहते हो, देन प्लीज यूज द बेल डिंग साउंड इफेक्ट। अभी बात आती है कि ये साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कहाँ से करें। अगर ये वीडियो में से ये सारे साउंड इफेक्ट्स उठाओगे तो कॉपीराइट क्लेम लग जाएगा। सो बिफोर दे कैच यू, प्लीज होल्ड एंड प्लीज बी पेशेंट, क्योंकि मैं आपको बताने वाली हूँ हाउ टू यूज दीज साउंड लीगली। सिंपली सर्च Hoopr एंड बाय योर सब्सक्रिप्शन। Hoopr पे मिलेंगे आपको ये ट्रेंडिंग SFX and many other SFXs too that will make your video 10 times better. So किसके लिए वेट कर रहे हो? Go and subscribe to Hoopr.